अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं रोटी बनाने का वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। रोटी किस तरह से परफेक्ट बनती है, नरम बनती है और गोल गोल बनती है। तो कुछ बातों को फॉलो करेंगे तो रोटियाँ आप लोगों की भी अच्छी बनेंगी। तो आटा सानते वक्त हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके और आटा को पहले टाइट गूँधेंगे, उसके बाद पानी थोड़े थोड़े पानी लेते जाएंगे और आटा को नरम करते जाएंगे। आटा एक बार पानी डाल देने से क्या होता है कि उसमें गुठलियाँ बन जाती हैं और इस तरह से रोटी नरम भी नहीं बनेगी और हमारी रोटियां जो हैं वो गोल गोल नहीं बनेंगी। तो और सानने के बाद जब हम गूंद लें आटा को, उसके बाद हमें 8 से 10 मिनट रेस्ट देना चाहिए। इस तरह से भी हमारी रोटियां जो हैं वो नरम बनेगी। और रोटी जब हम बेलेंगे तो खुश्की कम लगाएंगे, खुश्की भी कम लगाएं और पूरे बेलन से रोटी को बेलें। इस तरह से रोटियां जो हैं गोल गोल बनेंगी। और खुश्की अगर कम लगाएंगे तो नरम भी बनेंगी। देखिए इस तरह से पूरे बेलन को घुमाएं। रोटियां जो हैं घूमनी चाहिए इसके साथ, बेलन के साथ, और तो रोटी गोल बनेगी। और तवा पे डालते वक्त इन बातों का ख्याल रखें कि पहली बार जब हम तवा पे डालेंगे तो बीच में डालेंगे और उसके बाद पलटने के बाद उसका किनारा जो है बीच में कर देंगे और 2-3 बार इसी तरह से पलटेंगे। और जब भी पलटेंगे तो ये वहीं पर किनारा बीच में रखेंगे और सिर्फ एक तरफ से ही हमें इसे रोटी को दबाना है। रोटी अगर दोनों तरफ से आप दबाएंगे, पलटने के बाद एक बार पलटते हैं, उसके बाद क्या करते हैं हम कि किनारे जो है बीच में डाल डाल करके और उसको दबाते जाते हैं। इस तरह से रोटी जो हमारी कड़ी बनती है टाइट बनेगी। तो इस तरह से हमें नहीं करना है, सिर्फ बस पलटते जाना है और जहाँ पे कच्ची रोटी है उसे बीच में करते जाएंगे और रोटी को घुमा घुमा कर और उसे सेकेंगे। तो रोटी के किनारे भी पकेंगे और बीच के भी चारों तरफ से रोटी पक जाएगी। और देखिए ये जो लाल लाल स्पॉट दिख रहे हैं ये होने चाहिए रोटी पे, तभी हमारी रोटियां जो हैं वो परफेक्ट बनेंगी और कच्ची बिल्कुल भी नहीं रहेंगी। देखिए कहीं पर भी कच्ची नहीं है, न किनारे में कच्ची और न बीच से। और पूरे बेलन से बेलने से ऐसा होता है कि हमारी रोटियां जो हैं बीच और किनारे चारों तरफ से एक जैसी रहती हैं, कहीं मोटी और कहीं पतली नहीं होती हैं। और देखिए किस तरह से हमारी रोटियां जो हैं गोल गोल बनी हैं और अच्छी तरह से फूली भी हैं। तो आप भी कुछ बातों का ख्याल रखेंगी तो आपकी रोटियां भी अच्छी बनेंगी, नरम बनेंगी। और हमें तवा हमारा जो है किस टाइप का है, मोटा है पतला, उसी हिसाब से हमें फ्लेम को रखना चाहिए। तो अगर गर्म रहेगा तवा तो ही सही रोटी बनेगी। अगर कम ताव पे हम रोटी सेकते हैं तो रोटी तो फूल जाएगी लेकिन हमारी रोटियां जो हैं वो टाइट बनेगी। गरम गरम में भी टाइट लगेंगी और ठंडी हो जाएंगी तो बिल्कुल ही वो ये हो जाती हैं, रोटियां ऐंठ जाती हैं बिल्कुल। देखिए किस तरह से रोटी बिल्कुल नरम है और इसी तरह से वो ठंडी हो जाने के बाद भी रहेंगी। तो आप इसी तरह से बनाएं रोटियां और खिलाएं लोगों को घरों में अपने, और सारे लोग तारीफ़ करेंगे, आपके हाथों की रोटी पसंद करेंगे। तो मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो जो है आप तक पहुंचती रहे। तो अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।